अस्सलाम वालेकुम। ये क्वेश्चन है कि मेरा 5th मंथ है, बेबी की हार्ट बीट 144 है, क्या ये बेबी गर्ल है? 5th मंथ के अराउंड बेबी की नॉर्मल हार्ट बीट जो है 120 से 160 के अराउंड होती है। इस रेंज में बेबी बॉय हो या बेबी गर्ल हार्ट बीट सेम होती है, इसका जेंडर से कोई लिंक नहीं होता। बात बेबी ज्यादा एक्टिव होता है, हार्ट बीट थोड़ी तेज हो जाती है, कभी कभार रेस्ट में हार्ट बीट थोड़ी कम हो जाती है, ये सब नॉर्मल चीजें हैं। कुछ लोग बेबी की हार्ट बीट मदर की बेली की शेप या क्रेविंग वगैरह से जेंडर टेस्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये सिर्फ अंदाजे होते हैं, साइंटिफिकली प्रूवन चीजें नहीं है। जेंडर की कंफर्मेशन सिर्फ अल्ट्रासाउंड से होती है या फिर आप जेनेटिक टेस्टिंग करवा सकते हैं। अगर आपके बच्चे की 144 हार्ट बीट है तो ये कहीं से प्रूव नहीं करता कि वो बेबी गर्ल है। थैंक यू।